हेलो दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे वैद्यनाथ अबरक बसम के बारे में। इसे कैसे लिया जाता है और क्या इसकी डोसेज है। दोस्तों, यह अबरक बसम अगर किसी को पुरानी कमज़ोरी है या मतलब किसी ने शारीरिक कमज़ोरी है तो उसके लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है। शारीरिक कमज़ोरी के लिए दोस्तों इसको आप 1 से 2 रत्ती दिन में 2 बार ले सकते हैं, 1 चम्मच शहद के साथ। और हाँ दोस्तों, यह बसम वात, पित्त और कफ तीनों को ख़त्म करती है। हाँ दोस्तों, सही सुना आपने। यह वात, पित्त और कफ तीनों दोषों को शांत ख़त्म करती है। ठीक है। और दोस्तों, यह खांसी के लिए भी लाभप्रद है। प्रायः हमारे बड़े बुजुर्गों को खांसी हो जाती है तो वो भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और दोस्तों, दूसरी तीसरी बात, दमा। जी हाँ, जो ज़्यादा कसरत करते हैं या बुजुर्ग जिनका सांस जल्दी फूल जाता है या दमे की शिकायत है, वो भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है। और दोस्तों, इसके बहुत ही फायदे हैं और बहुत ही अच्छी और आयुर्वेदिक वैद्यनाथ की अबरक बसम यह दवाई है। ठीक है। दोस्तों, यह आपको किसी भी पंसारी की दुकान पे या मेडिकल स्टोर पे बड़ी आसानी से मिल जाएगी। हाँ जी दोस्तों, यह किसी आप बाज़ार में से कहीं से भी खरीद सकते हैं। थैंक यू दोस्तों, धन्यवाद।